डुग डुग के जंगल से बचना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। इधर आओ मेरे पास, तुम नहीं बच पाओगे लड़के। उधर मेरे बेटे ने भी शिकार पकड़ लिया है और मैंने भी शिकार पकड़ लिया है। बाप बेटा मिल के खाएंगे। उधर मेरा बेटा पका रहा है खाना, इधर मैं पका रहा हूँ। पता नहीं ये पाइप की वायरिंग को क्या हो गया है, सारे मसले आज ही होने थे। ये पानी क्यों नहीं आ रहा? आज अब्बा को स्पेशल खाना खिलाऊंगा पका के। हमारे लिए अब्बा ने इतना कुछ किया है, आज मैं अपने बेटे के लिए स्पेशल खाना बनाऊंगा। देखते हैं कौन मजेदार ज्यादा खाना मजेदार पकाता है। आज मैं अब्बा के लिए जूस बनाऊंगा, साथ में यखनी बनाऊंगा। मेरा बेटा मेरे लिए इतना कुछ बना रहा है तो मैं क्यों ना बनाऊं। बाप बेटा मिल के खाना खाएंगे, मजा आ जाएगा।